मेरा प्यार, मेरे प्यार ने हर हद पार की है, हर सफर तय किया है। मेरा प्यार किसी को पागलपन लगा, किसी को सनक, किसी को लत। प्यार क्या होता है, प्यार करने वाले को कैसे देखना चाहिए, ये जानने के लिए मुझसे बहुत प्यार किया और बातें बहुत और अब देखिए वो सामने होते हुए भी मुझसे कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ, हंस नहीं पा रहा हूँ, बात नहीं कर पा रहा हूँ, भूल नहीं पा रहा हूँ, क्या करूँ समझ में नहीं आ रहा। यार वो मुझे लाइफ में कभी नहीं मिल पाएगी और मैं भी उसे कभी नहीं भुला सकता।